सो हेलो गाइस, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं मैगी, जो कि हम लोग को अच्छे से बनाने के लिए हम लोग कढ़ाई यूज़ करनी पड़ती है, लेकिन हम लोगने भगोने में बनाया है। देखिए, हम लोग भगोने में थोड़ा तेल डाला, उसके बाद से हम लोग ने प्याज मिर्च डाल के उसको थोड़ा भून लिया, फिर मटर डाला, फिर उसमें टमाटर डाला है, फिर उसको थोड़ा सा भूनने के बाद अच्छा फ्लेम स्लो रखिएगा वरना जल जाएगा, तो फिर मम्मी से आपको मार खाना पड़ेगा। फिर हमने डाला इसमें मैगी, और चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा, और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आप लोग नहीं दबाते हैं और फिर आपको नोटिफिकेशन नहीं जाती है। और फिर हमने डाला उसमें पानी, नमक, और लास्ट में हम लोग डालेंगे उसमें मैगी मसाला, और थोड़ा सा पकाएंगे और फिर वो रेडी हो जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। लाइक सब्सक्राइब शेयर एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर नोटिफिकेशन। थैंक यू।